जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपके चैनल में। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे इंडियन आर्मी रिक्रूटमेंट 2024। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी एज लिमिट की, क्वालिफिकेशन और इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है, फिर इसकी वैकेंसी डिटेल और इसका हाउ टू अप्लाई एप्लीकेशन फॉर्म। पूरी जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आता है इसकी एलिजिबिलिटी और क्वालिफिकेशन। जो इसकी एज लिमिट दी गई है अग्निवीर रिक्रूटमेंट 2024 के लिए 17.5 से 21 साल। आता है इसका पोस्ट नेम, क्वालिफिकेशन। अग्निवीर जीडी के लिए जो इसमें क्वालिफिकेशन दी गई है 10th पास विद 45%। अग्निवीर टेक्निकल के लिए 12th पास विद नॉन मेडिकल। अग्निवीर टेक्निकल एविएशन के लिए जो आपका क्वालिफिकेशन है 12th पास विद। अग्निवीर क्लर्क के लिए जो आपका क्वालिफिकेशन है 12th पास विद 60% मार्क्स प्लस टाइपिंग। आपको टाइपिंग भी आनी चाहिए। अग्निवीर स्टोर कीपर के लिए जो आपका क्वालिफिकेशन है 12th पास विद 60% मार्क्स। अग्निवीर ट्रेड्समैन 10th पास के लिए क्वालिफिकेशन है 10th पास। अग्निवीर ट्रेडमैन 8th पास के लिए 8th पास क्वालिफिकेशन है। उसके बाद आते हैं इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की। कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं दी गई है इसमें। उसके बाद बात करें इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स की। जो एप्लीकेशन स्टार्ट डेट है वो रहेगी जनवरी-फरवरी 2024। तो लास्ट डेट रहेगी एप्लीकेशन फॉर्म की फरवरी-मार्च 2024। रिटर्न एग्ज़ाम डेट आपको वेबसाइट पर नोटिफिकेशन द्वारा मिल जाएगी। उसके बाद बात करें इसकी सिलेक्शन प्रोसेस की। जो इसका पहला स्टेज रहने वाला है ऑनलाइन रिटर्न एग्ज़ाम। फिर उसके बाद आपका पीईटी पीएमटी। उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट, ट्रेड टेस्ट एज रिक्वायर्ड फॉर अ पोस्ट। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, लास्ट में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन। उसके बाद आपका पीईटी पीएमटी डिटेल्स। पोस्ट अग्निवीर जीडी के लिए जो हाइट रिक्वायर है 170 सेंटीमीटर और अग्निवीर क्लर्क कीपर टेक्निकली जो हाइट रिक्वायर है 162 सेंटीमीटर और ट्रेड्समैन के लिए 170 सेंटीमीटर। उसके बाद आता है हाउ टू अप्लाई अग्निवीर वैकेंसी 2024। आपको आपको अपनी एलिजिबिलिटी चेक करने के बाद इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर joinindianarmy.nic.in पर अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। उसके बाद बात करें अग्निवीर रिक्रूटमेंट ओवरव्यू के बारे में। उसका रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइजेशन रहने वाला है इंडियन आर्मी। पोस्ट नेम अग्निवीर। जिसमें टोटल वैकेंसी रहने वाली है अराउंड 25,000 जो इसकी टोटल वैकेंसी है। सैलरी पे स्केल आपका रहने वाला है 30,000 पर मंथ। जॉब एप्लीकेशन आपकी ऑल इंडिया। मोड ऑफ अप्लाई, जो मोड रहेगा अप्लाई का ऑनलाइन रहेगा। उसके बाद आपका ऑफिशियल वेबसाइट पर न्यू नोटिफिकेशन जारी हुई है। जो आप टाइपिंग टेस्ट फॉर अग्निवीर क्लर्क विल बी इंट्रोड्यूस फ्रॉम रिक्रूटिंग ईयर 2024। इस साल आपका क्लर्क के लिए जो टाइपिंग टेस्ट है वो नेसेसरी है। आपको टाइपिंग आनी चाहिए, तभी आप एलिजिबल हो क्लर्क के लिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।